चलो भाई नशा भाग में होते तो नाचते पुड़िया। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। भैया कमल भैया बताएंगे हम भैया बता दे तू यहाँ गुंडाई करबो गुंडाई ठीक है चलो तू दारू पी का अब देखियो चलो बताओ ले भैया सब कई डाली हमार नाश ये नाश का डाला यार बहिरुआ का चीज बताओ। अरे गन्ना हमारा सब उखाड़ आए दारू भांजा पी कर तो पिया दिया रहा का अब देखो हमें भैया भैया सब लड़ाता है ना लड़ा था यहाँ आए हैं बहुत नरम से बात करो यार। मैंने बिल्कुल मुंह पे चढ़ी है हमरे ये बताओ हमें कहा गन्ना उखाड़े तू गन्ना का पैसा ले कहा काम कुत्तू का जूस में तो पैसा ले यार मैंने मार रहे किया है तू पिया दियो कि पैसा वक्त दे दियो है तुम केबिल सो रहे थे केबिल में बाज गए केबिल में बाज गए दीदी बनी चलो ना देखम ना वही तब देखो जाओ दारू पिए पा दारू पिया बताए हमें कौन हटो पान करना देसी चिड़ई और चूने सोने दाना उल्टुआसी वाली बात होएगा हम का कहता उल्टुआसी ना बतवा दादा न अबे हुए कोई तो हुए हिया हो जी वही नुकसान की नहीं भरबे हम ना अरे वहां सोना चिड़ई कौन बात हम जैसे अरे लाठी चक्का चलाए ना चाहिए देख ले हुआ देख ए बहिरू हो यहाँ आओ तो यहाँ आओ देख लियो यू का देख ली बता देख लियो का देख ली लड़का ये का कहा था ये कहा बिल नोची आयो है भैया ये सब ना कहा हम मैं या देख ले गन्ना सही नोचे हो भैया तू का विश्वास नहीं है ये बात हम ना समझाओ दादा तू हमार ना सिखाई दियो बप्पा अब हम कहाँ जाई ये बताओ था दारू पिया हो भांग खाया हो गांजा पिया हो नहीं भैया कुछ नहीं कोई हमें बता ही नहीं सकता है तू चाहे हिंगे सुना चाहे चौराहा तक के पूछ लियो तो तू इनके रुको अरे अब इनका मौत आ रहा इनका नहीं भैया यही खत्ती बला ला रहा ये हमें मारी ना वो लड़का छोड़ा रुक जा वो सब तो छोड़ा लड़का है दादा तो तू तो जवान है मने माडर बवा का जो पीखा आया और उनका तो अब हम भैया तू ना सुधरियो रे हां हमको चुनाई करा हमको चुनाई करा नहीं सुधरी है हम कसम खाई ले कि आज के बाद आज हम कुछ नहीं पिया खावा है हमें कोई कुछ कहना है सकत है अब ये सब ना करो ये सब हम भैया को ही कुछ नहीं करा है चार पांच महीने बैठ गया तू जा पूछ लियो सुनी है हमार ना सुन हम तहार सुनबे ये मछलिया लड़का तू चलो भाई अब तो बताए ना कहूं झगड़ा लड़ाई ये गन्ना पैसा अरे इनका डराई था नो बताए दे जोन करे कोई तो उनका ले उनके पप्पा उनका अब्बा नवा जोश है ओ का समझायन कि दारू बीड़ी सिगरेट आज की स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है कुछ नहीं कहा चुप एकदम चुप तू पी आयो वो कहे लड़का लड़ गयो मार के लियो जब आयो 4-6 हजार का डरा ही मार रखा था भीड़ सब घर भर मरा जाई था कमात हम तू आटा तो नहीं है कोई कुछ हम का कहता हूँ शायरी मारी सी कि घूमचे गाँव जरिगा और घूमची अपने रंगन बाउल उनके मुँह हम शायरी सुना मैं तू सुधरा वका भलाई थे वका कुछ सुधार लो नहीं तो 4-6 हजार बताए दी घरा तो मारा जाबो तो मैंने बताई दी कि उनसे कुछ नहीं कहा वैसे दोस्त जाई न तू का मत डर सारा दिन साथ रहा था तू बुला लो भैया उनका हां यहाँ आओ भैया यहाँ आओ दो जने आराम से रहो दोस्ती कर लो सुधर जाओ मार पीट ना करो यह का कुल काम खवाए पिया जब यार तब 4-6 हजार रुपया कहाँ ले हो यार नहीं रुपया कौनो बात नहीं समझावे लायक है अरे समझ जाओ कहाँ समझावे लायक है कह दिए तो अपन ले लिया है पैसा 10,000 का 20,000 ले के खेते खरियान तू मरुआ चलो नहीं इनका चलो इनका मिले ना खेते खरियान 10,000 ले हो 10,000 लेकिन तू मिले ना ढेर तू मिल गए तो कौन ढेर उतेरे करो झगड़ा हम कुछ नहीं करा है भैया लठिए चलो पे लाठी वाठी भांग दारू
का हुए कसम खाई ली हम कहो कुछ ना कुछ करा है ना खाए ना पियन है। जो सवा तहरा मुँह देखा है अब। जो सवा तो वतन हमारे हमेशा रहत है लेकिन का कह डारी भैया अच्छा जाना तो अभी नवा खून है और जब इनके भरे ना याद देखा इनके भरे ना रहा बेकार है तो भैया नहीं, मैं तो नहीं। टूट गया। कमवा बाजी तक तू मर जात हो। तू छोड़ दे अब देखो इनका कुल करब के क्या है। अच्छा आए जो सान न हो अब जो सवा तार ठंड कई तक खेता में हां जो साओ छोड़ भाई तो फिर भरे नहीं हन चला देखो खेत सब सुखान है देखो वह केबिल पसारा है वही था मोटर बांध के अब यह पाइप पड़ा है। अब यह का जल्दी से आओ और पानी चलाओ और हम जाई तो सुनी ना झगड़ा लड़ाई। ठीक सुनी ना ठीक हाँ यह देखो दादा बिलाए गयो भैया एक दिन कहूँ भांग खाई लिया वो तने खत्ती सब बताओ उतना कुल विवाद हो गया। अब तो कहो भैया पहुँचे तो सल्टाए ले न तो अब हम लाठी लठौर हो जा तो बहुत कुछ कलम हो जा। अब का कही भैया आज के बाद अरे भैया का कही कहूँ भांग खाए लिया रहा है एक दिन ओकरे खातिर बड़ा बवाल हो गवा और दारू सारू जितना भी गुटका सामान है गुटका से लेके चाहे जो नशक सामान तो भैया हम यह राय देवे कुछ ना खाओ ना खाओ पियो सेहत के लिए बहुत हानिकारक है नहीं तो ये महा मन ही बर्बाद हो।